सब्सक्राइब कीजिए सागर नेचर क्योर चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए और पाइए एक्यूप्रेशर और नेचुरोपैथी रिलेटेड वीडियो सबसे पहले। हाय फ्रेंड, मैं एस एन कमटम। आज इस वीडियो में आपको स्नोरिंग के बारे में बताने वाला हूँ। स्नोरिंग जो रात को गोरना। मेरे इस वीडियो को आप आखिर तक देखिए जिससे आपको इलाज सही हो सके। स्नोरिंग किस वजह से होती है? गले की टिश्यूज़ जब वाइब्रेट होती है, गले में जो टिश्यूज़ आते हैं वो जब वाइब्रेट होते हैं तो स्नोरिंग आती है। इसका मुख्य कारण है ओवरवेट, क्रोनिक साइनस, स्मोकिंग, पॉलिप, गले में पॉलिप आना या टॉन्सिल। इस वजह से टिश्यूज़ जब वाइब्रेट होती है नींद में तो आपका स्नोरिंग आती है, जिससे ऑक्सीजन बॉडी को कम मिलती है। तो ये कभी कभी बहुत सा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। ऑक्सीजन अगर रात को नींद में कम मिले तो ब्रेन की ऑक्सीजन कम हो सकती है। तो स्नोरिंग को से राहत पाना जरूरी है। स्नोरिंग का इलाज अगर सही समय पे नहीं हुआ तो ऑक्सीजन लेवल ब्रेन का कम हो सकती है। तो किस तरह करना है, इससे राहत कैसा पाना है? सुजोग एक्यूप्रेशर और नेचुरोपैथी डाइट, इस दोनों को जोड़ दो तो हम इस स्नोरिंग से राहत पा सकते हैं। इसी में कोई दवा नहीं है जो मैं आपको दे सकूँ। तो सुजोग और नेचुरोपैथी इसका सही इलाज है। तो किस तरह करना है? सुजोग में हमारे थंब में गले का पॉइंट है, राइट में या लेफ्ट में कहीं पे भी ले लो, हमारे थंब में या गले का पॉइंट, ये हमारे स्नोरिंग में हेल्प होती है। तो क्या करना है? इसको एक्यूप्रेशर के मदद से करना है तो आपके उंगली के मदद से 20 बार, दिन में 2 बार एक्यूप्रेशर करना है। किस तरह करना है? 1 2 3 4 5 6, इस तरह 20 बार आपको एक्यूप्रेशर करना है, दिन में 2 बार। आप लेफ्ट में भी कर सकते हो या राइट में भी। या मेथी का दाना, कोई भी सेलिटोप में आप ऐसा मेथी का दाना ले लो और इस गले के एरिया में बांध के रखना। एक 4 घंटे के लिए आप अगर मेथी का दाना बांध दो तो एक्यूप्रेशर नहीं भी करो, इससे एक्यूप्रेशर हो जाएगी। राइट या लेफ्ट में कहीं पे भी बांध सकते हो। इससे गले के जो टिश्यूज़ में सूजन आ गई वो कम हो सकती है, जिससे आपका वाइब्रेट कम हो जाएगा, तो स्नोरिंग कम होती है। और नेचुरोपैथी डाइट सबसे इम्पोर्टेंट है। खाने पीने के टाइमिंग में एडजस्ट करो, वेट कम करने की कोशिश करो। जितना वेट आप कम करो उतना स्नोरिंग में हेल्प हो जाएगा। ऑयली, बाहर का फास्ट फूड, ये सब कम करना, कलर फूड, ये सब इसकी मुख्य रीज़न है। और नेचुरोपैथी डाइट से किस तरह करोगे? सबसे पहला एसिड कम करना है। तो आपको किराना में काली जीरी मिलेगा, रोज़ का 2 दाना काली जीरी जब आप चबा के खाओ, वो कड़वा जब गले से जाती है तो गले में जो एसिड है, जो रिफ्लेक्स बोला जाता है, एसिड रिफ्लेक्स, वो कम हो जाती है, जिससे स्नोरिंग में बहुत सा फ़ायदा हो जाती है। तो काली जीरी रोज़ का 2 दाना चबा के खाना है। साथ में मोशन साफ रखना है। तो एरेंडे का तेल, आपको नाभि में एरेंडे का तेल डालने से पेट साफ आती है। तो रोज़ रात को आप सोता तभी पेट के नाभि में अगर 2 ड्रॉप एरेंडे का तेल डाल दो तो सुबह पेट एकदम साफ, जो हर कारण के वजह से ये तकलीफ होती है। साथ में गार्गलिंग, आप रोज़ रात को सोने जाते हो तो 1 गिलास गुनगुना पानी में पाव चम्मच हल्दी का पाउडर और चपटी भर फटकड़ी, इसकी गार्गलिंग करके सो जाना, जो सूजन कम होती है। और पीठ पे सोने से स्नोरिंग ज़्यादा होते है। कोई एक साइड पे सोना है, एक साइड पे सोने की वजह से स्नोरिंग कम होती है। तो सोने में आप एक हैबिट कर लो कि पीठ पे नहीं सोना है, आपको एक साइड में सोना है। मेरे इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, जिससे लोगों को इसका फ़ायदा हो जाए और स्नोरिंग से वो राहत पा सके। थैंक यू।